जो इतिहास की दिशा बदल दे, जुनून जिससे सत्ता की नींव तक हिल जाए, सोच जो करोड़ों लोगों का भरोसा जीत ले। अब बदलने जा रहा है क्रांति का चेहरा, नया रूप, नया तेवर, नया जुनून। न्यूज़ 7 हिंदी, राष्ट्र प्रथम। डेराबस्सी में बारिश के बीच भी स्वतंत्रता दिवस समारोह पूरे उत्साह और देशभक्ति की भावना के साथ मनाया गया। सरकारी कॉलेज डेराबस्सी में आयोजित कार्यक्रम में विधायक कुलजीत सिंह रंधावा ने विशेष रूप से शिरकत की। एसडीएम अमित गुप्ता ने तिरंगा फहराकर समारोह की शुरुआत की। इसके साथ ही एसपी विक्रमजीत सिंह भी मौके पर मौजूद रहे। इस दौरान देश की रक्षा में शहीद हुए जवानों के परिवारों को सम्मानित कर उनकी कुर्बानी को नमन किया गया। विधायक कुलजीत सिंह रंधावा ने क्षेत्रवासियों को स्वतंत्रता दिवस की शुभकामनाएं दी और शहीद परिवारों के प्रति सम्मान जताया। वह स्कूली बच्चों ने देशभक्ति से जुड़ी झांकियां और शानदार सांस्कृतिक प्रस्तुतियां पेश कर सभी का मन मोह लिया। बारिश के बावजूद कार्यक्रम में लोगों और विद्यार्थियों का उत्साह कम नहीं हुआ। पूरा डेराबस्सी देशभक्ति के रंग में रंगा नजर आया। सामने मुख्यमंत्री साहब क्या करते हैं कि मैं पंजाब को रंगला पंजाब बनाना जी मेरा रंगला पंजाब मेरे हल्के के लोग आज हल्के वाले 15 अगस्त मौके तुहानू बहुत बहुत बधाई दिंदा कि आ बच्चियां ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਅੱਜ 11 बच्चियां ਇੱਥੇ जज बैठियां सी स्टेज पर 11 सब तो ਵੱਧ जज मेरे हल्के डेराबस्सी च ते बेटे तुसीं भी अगली वारी जज बन के आउणा ਅਸੀਂ ਬੁਢਾਪੇ 'ਚ ਖੂੰਡੀ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ डेराबस्सी ਹਲਕੇ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਸਰਪੰਚ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੂੰ ਬਲਾਕ ਸੰਮਤੀ ਮੈਂਬਰ ਸਾਹਿਬਾਨ बहुत बहुत ਧੰਨਵਾਦ। देश की सबसे बड़ी स्टेट क्रिकेट लीग अब पहली बार 2 शहरों में। देखिए यूपी T20 सीजन 4 लखनऊ और कानपुर में लाइव ऑन जियो हॉटस्टार एंड स्टार स्पोर्ट्स हिंदी।